हरीश ने धीरे से ट्रक को गियर में डालकर आगे बढ़ाया, लेकिन एक पल के लिए उसे ऐसा लगा कि रात के अंधेरे में कोई उसकी हर एक हरकत देख रहा है। आज रात की ठंड कुछ अलग ही लग रही थी। हरीश ने पहले ही अपने हाथों को थोड़ी देर के लिए कोट की जेब में ढक कर रखा था, लेकिन फिर भी एक अजीब सी सर्द हवा उसके शरीर से होकर अंदर तक घुस रही थी। वैसे तो रात में ट्रक चलाना उसके लिए एक आम बात थी,